आज हम जानवरों की और पक्षियों की आवाज निकालना सीखेंगे। चलो प्रिया निकालेगी कोयल की कू। वेरी गुड। पायल निकालेगी कौवा की। वेरी गुड। प्रतिज्ञा कबूतर की। और पायल मोर की। मोर की पीहू। जा। गोपाल कोयल की। वाह वेरी गुड। बकरी की निकालेगा बबलू। वेरी गुड। कुणाल किसकी निकालेगा? निकाल बेटा। वेरी गुड। तो कुत्ते की निकाल। वेरी गुड। क्लैप करेंगे सब। सबने